Hello students, welcome to my channel. And today we are going to discuss about report writing. This is a question prescribed in plus 2 CHSE for the second year people. Okay, now a lot of my students are having doubts in this regarding the pattern, regarding how to write, how to start, how to begin. So let's see. Now these are some points that you should know, things that you should know before you start writing a report. Okay, so what's important in a report is that very important that apart from the title, you have to mention date, place and other relevant facts. Okay, usually you are being asked to write a factual report, that is a report based on facts. So facts include karna bahut zaruri hai. Aur agar possible ho, jaise ki report presented by a or submitted by a reporter to a news magazine, to a न्यूज़पेपर, तो तब अगर हो सके तो डबल कोट के अंदर कुछ लोगों का रिएक्शन इंक्लूड करने से भी बेहतर होगा. आई शो यू दैट इन द प्रीवियस इन सॉरी अपकमिंग स्लाइड्स. देन या देन ऑब्वियसली सिंस यू आर राइटिंग अ रिपोर्ट, आप एक स्टूडेंट के हिसाब से रिपोर्ट लिखो या फिर आप एक रिपोर्टर के हिसाब से रिपोर्ट लिखो, जो जैसे भी लिखो, यू हैव टू मैंशन योर नेम. Okay, and if you are a secretary, you have to mention that designation as well, that you are a secretary or you are a junior reporter, you know, something like that. You have to mention it. You have to, so basically you have to write date, place, title, name, your name and the designation. Okay, theek hai. And remember, if you are writing a report for a newspaper, keep it short. But then if you are writing a newspaper report for your school magazine as a secretary, report like, you know, where you are writing a report regarding some kind of annual function or regarding some kind of extracurricular activity, then wo thoda descriptive hona chahiye, thoda lamba hona chahiye, theek hai. Lekin agar aap ek newspaper ke liye likh rahe ho report, wo thoda formal hoga aur short hoga, theek hai. चलिए, आई हैव गिवन एग्जाम्पल्स. ठीक है, द फर्स्ट रिपोर्ट जो हम यहाँ पे देख रहे हैं, दैट इज एज अ सेक्रेटरी ऑफ योर स्कूल. ठीक है, एंड यू हैव विजिटेड अ स्लम एरिया एंड देयर यू हैव डन सम वर्क, सो यू हैव टू राइट अ रिपोर्ट. नाउ सीएचएससी पीपल, रिमेंबर, यू विल बी आस्क्ड टू राइट अ रिपोर्ट विद इन 100, 150 और 250 वर्ड्स मैक्सिमम, डोंट गो बियॉन्ड दैट. यानी कि आपका जो पेज होगा, यू नो दैट आंसर शीट, probably one page, one entire page you have to write a report. Okay, now see over here, I have underlined the title. Uske niche kya hai? By. Kisne ye report likha hua hai, jahan pe aapka naam rahega, comma your designation, that is the secretary of the club, and uske niche the school or the college. Theek hai, wo rahega. And see kis tarike ka likha hua hai yahan. डेट दिया गया है, ठीक है. डेट मतलब जिस पहला वो डेट जो 19 फरवरी 2023 और 22 व्हाटएवर, दैट डेट इज द डे ऑन व्हिच यू आर राइटिंग द रिपोर्ट. ओके, नाउ रिपोर्ट में जो भी है आप देख लेना, आप पढ़ लेना. कुछ हुआ है इंसिडेंट इन द पास्ट, अ टेरिबल इंसिडेंट हैज हैपेंड इन द पास्ट, एंड यू एज अ पार्ट ऑफ योर क्लब, स्कूल क्लब, यू हैव प्रोवाइडेड सम काइंड ऑफ हेल्प टू द विक्टिम्स, एंड दिस इज अ रिपोर्ट ऑन दैट. ठीक है, तो इंसिडेंट कब हुआ था? 14th फेब को हुआ था, और तुम ये रिपोर्ट लिख रहे हो 19th फेब को. ठीक है, ये हुआ एक तरीके का रिपोर्ट राइटिंग. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट रिपोर्ट राइटिंग और द नेक्स्ट एग्जांपल. दिस इज अ रिपोर्ट, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा कॉमन क्वेश्चन है रिगार्डिंग एन एक्सीडेंट. वो बस हो सकता है, ट्रेन हो सकता है, या रास्ते में कोई छोटा मोटा माइनर एक्सीडेंट भी हो सकता है. कोई चलता हुआ राह चलता, यू नो, पेडेस्ट्रियन का हो सकता है, कोई एल्डरली का हो सकता है, इसी तरीके का कुछ भी हो सकता है, स्कूल बस हो सकता है, इस तरीके का एक्सीडेंट वाला रिपोर्ट. एंड यू आर अ रिपोर्टर एंड यू हैव विटनेस्ड इट, सो यू आर नाउ गोइंग टू राइट अ रिपोर्ट टू द टाइम्स डेली. दिस एग्जाम्पल और दिस पैटर्न इज वॉट आई हैव टॉट माई स्टूडेंट्स इन क्लास, बिकॉज आई फेल्ट दिस इज अ कंप्लीटली रेलिवेंट पैटर्न. ठीक है, बहुत समझ में आता है और अक्सर इसी तरीके का पैटर्न लिखा जाता है. So here also, if you can see, I have underlined the heading, very simple heading I have given, by Sakshi
एंड साक्षी इज डेजिग्नेशन इज जूनियर रिपोर्टर. उसके नीचे साक्षी कौन से पेपर के लिए काम कर रही है, टाइम्स डेली, एंड उसके नीचे डेट. ओके, फिर द एंटायर रिपोर्ट हैज बीन रिटन. रिमेंबर रिपोर्ट राइटिंग कुछ इस तरीके का होता है, विद इन 250 वर्ड्स. ठीक है, ये तो शायद उससे कम होगा, बट या जस्ट रिमेंबर योर वर्ड लिमिट शुड नॉट एक्सीड 200-250, एक्सीड नहीं करना चाहिए. ठीक है, ओके. मेक श्योर आपका जो रिपोर्ट है, अगर फैक्चुअल रिपोर्ट है, दैट इज अ रिपोर्ट बेस्ड ऑन फैक्ट्स, तो वो थोड़ा कन्विंसिंग लगे. ठीक है, ये बस एक्सीडेंट लिखा हुआ है, आप ट्रेन एक्सीडेंट का फैक्ट्स इंक्लूड करो, ऐसा तो नहीं चलेगा. तो थोड़ा कन्विंसिंग लगे उसी तरह लिखो. नाउ दिस साक्षी बिलोंग्स टू दिल्ली एरिया, तो रिपोर्ट दिल्ली एरिया का है. आप अगर भुवनेश्वर एरिया से हो या फिर किसी और एरिया से हो, तो उस एरिया का यहाँ प्लेस लिखना, एंड उसके नीचे उसी आसपास का ही कुछ लिखना. अदरवाइज आप रह रहे हो पंजाब में, लिख रहे हो रिपोर्ट केरला का, दैट इज नॉट पॉसिबल. ओके, यू आर समवन हु हैज विटनेस्ड इट, यू आर अ रिपोर्टर, अ लोकल रिपोर्टर. ठीक है, तो आपको उसी तरह आपका रिपोर्ट फ्रेम करना होगा. नाउ मूविंग ऑन नेक्स्ट, द थर्ड वन, राइट अ रिपोर्ट टू द प्रिंसिपल रिगार्डिंग स्टूडेंट्स अनरेस्ट इन योर कॉलेज. मतलब स्टूडेंट्स का कुछ धरना वरना हुआ है, कोई स्ट्राइक वाइक हुआ है, तो यू आर द प्रेसिडेंट ऑफ द स्टूडेंट्स यूनियन, एंड प्रिंसिपल ने कहा है कि ठीक है ठीक है, ये धरना वरना बंद करो, तुम्हारा क्या प्रॉब्लम है लिख के बताओ मुझे, रिपोर्ट सबमिट करो, एंड यू बीइंग द प्रेसिडेंट यू हैव टू सबमिट अ रिपोर्ट. तो ये एक और पैटर्न है. ओके, इन द बिगिनिंग यू हैव रिटन डाउन योर नेम, यू हैव टू राइट योर कंप्लीट नेम. सिर्फ साची लिख दोगे, नो दैट्स नॉट पॉसिबल. कॉलेज में इतने सारे बच्चे हैं, प्रिंसिपल को कैसे पता चलेगा साची कौन है. ठीक है, सो यू हैव टू राइट योर एंटायर नेम, देन योर डेजिग्नेशन, दैट इज द प्रेसिडेंट, स्टूडेंट्स यूनियन. ये और एक पैटर्न है वेयर यू इंक्लूड टू, लेटर राइटिंग की तरह यहाँ पे भी आता है टू. ठीक है, टू आता है, टू द प्रिंसिपल, द नेम ऑफ योर कॉलेज, प्लेस, एंड देन द डेट, the date on which you are writing the report. Okay, the date on which you are submitting the report. Then as you can see, title diya gaya hai and I have underlined the title. Sir, uske baad the entire report I have written ki ye issue ho raha hai college mein, students ko bahut takleef ho rahi hai, students ka toleration level you know peak pahunch gaya hai and now they are sitting on a dharna for that. So behtar hoga agar aap immediately measures le, actions le, to resolve their issue, or and with your permission, since I am a student, with your permission, if I would recommend a few measures, then please, ये मैं recommend करना चाहता हूँ, आप थोड़ा देख लीजिए. देख लेंगे तो authorities और students के बीच हाथापाई नहीं होगी, authorities और students के बीच इस तरीके का imbalance नहीं होगा. ठीक है, disturbance नहीं होगा. Okay, this is one kind of report. And another, ये pattern समझ में आया? पहले में कैसा पैटर्न था? सिर्फ आपका हेडलाइन लिखता है, सॉरी योर टॉपिक ऑफ द रिपोर्ट लिखा जाता था, अंडरलाइन होता था, एंड देन बाय व्हाटएवर डेट. यहाँ पे आ रहा है चेंज इन द पैटर्न, क्या हो रहा है, टू. ठीक है, टू आ रहा है इसमें. नेक्स्ट वी हैव, यू आर अ रिपोर्टर हु इज सपोज टू सबमिट अ रिपोर्ट टू द न्यूज़पेपर डेली यू आर वर्किंग इन अबाउट पावर कट्स इन कटक सिटी. तो आप कटक सिटी में रह रहे हो, कंटिन्यूअस पावर कट्स हो रहे हैं, एंड एज अ रिपोर्टर यू हैव टू सबमिट इट. तो ये देखो, इट्स लाइक आप ऐसे ही कुछ दिन पहले, जैसे घूमते फिरते हैं ना बाहर माइक पकड़ के, कैमरा पकड़ के यूट्यूबर्स, सिमिलरली उसी तरह आप रिपोर्टर हो, आप माइक पकड़ के घूम रहे हो, हर जगह पूछ रहे हो क्या हुआ क्या नहीं, आप देख रहे हो रियल सिचुएशन क्या है, एंड यू आर नॉट ओनली आस्किंग पीपल अबाउट देयर you know conditions, but you are also visiting the electorate office to ask or to inquire ki aisa kyun ho raha hai. Theek hai, to wo sab yahan pe likha gaya hai, you can see. Now this is another format. I know I am you know talking here about 1 2 3 pata nahi kitne formats ke bare mein, but it's okay because see what you have to write in a report. First द कंटेंट, जो कि आपका 200 वर्ड्स होना चाहिए. नेक्स्ट योर हेडिंग, एकदम प्रॉपर हेडिंग होना चाहिए. देन आपका नाम, योर डेजिग्नेशन, प्लेस, डेट, यहाँ सब कुछ है इफ यू कैन सी. ओके, एक फॉर्मेट में बताई थी
न्यूज़पेपर रिपोर्टर का बाई, उसका नाम कॉमा न्यूज टाइम्स टेली, ठीक है उस तरीके का भी जो, सॉरी बाई नेम देन योर जूनियर रिपोर्टर, उस तरीके का भी एक हो सकता है पैटर्न, ये पैटर्न भी एक हो सकता है. ओके सो डोंट गेट कंफ्यूज कि ये फॉलो करे वो फॉलो करे, इसको करे या उसको करे, जैसे भी करो, इफ दिस इज वॉट यू स्टिक टू आउट ओफ दिस 4 or 5 पैटर्न दैट आई हैव मेंशनड ओवर हियर, इसी में किसी एक को लिख लो, मार्क्स मिल जाएंगे. ओके डोंट वरी कि ये करूं या वो करूं, नो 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 डोंट डोंट वरी, हो जाएगा डोंट वरी. नाउ इन दिस पैटर्न या फिर इस रिपोर्ट में क्या है, यू आर सबमिटिंग दिस रिपोर्ट, ये जो आप पैराग्राफ लिखे हो, यू आर सबमिटिंग दिस रिपोर्ट एज रंजिता देसाई एज अ जूनियर रिपोर्टर, यू आर सबमिटिंग दिस रिपोर्ट टू द एडिटर ऑफ टाइम्स डेली, और ये रिपोर्ट आप लिखे किस दिन हो, 3rd मार्च को, ठीक है 3rd मार्च को आप लिखे हो ये रिपोर्ट, एंड यू आर सबमिटिंग इट टू द एडिटर. नाउ रिमेंबर व्हाट्स द वर्क ऑफ द एडिटर, जो भी उसको सबमिशन आया होगा, ठीक है ईमेल में हो या कंप्यूटर में हो या पेपर में हो, वो उस चीज को पहले एडिट करेगा कि ठीक है या गलत है. एडिटर होता है, असिस्टेंट एडिटर होता है, वैसे वैसे वो करते क्या है, द एडिट व्हाट योर सबमिशंस. तो ऐसे नहीं कि यू हैव गिवन दिस टू द एडिटर और वो एडिटर इमीडिएटली उसको प्रिंट कर दे इन द न्यूज़पेपर, नो द एडिटर विल गो थ्रू दिस, थोड़ा कट वट करेगा, कुछ ऐड करना हो तो करेगा, कुछ सब्ट्रैक्ट करना हो तो करेगा, एंड देन उसको अगर लगेगा कि हाँ अब फाइनल पीस सही है, तब जाके वो प्रिंट करेगा, ठीक है. सो दिस इज समथिंग यू आर सबमिटिंग टू द एडिटर फॉर हिज रिव्यू. ओके सो ऑफकोर्स यू आर गोइंग टू एड्रेस दिस रिपोर्ट टू द एडिटर, ठीक है. जैसे प्रीवियस में आपने लिखा था टू द प्रिंसिपल, वैसे यहाँ पे भी टू द एडिटर एंड देन द कंटेंट. ओके समझ में आया क्या कुछ होना चाहिए रिपोर्ट राइटिंग में. रिपोर्ट राइटिंग जितना भी मार्क्स हो आपका वो देखते हैं, जैसे लेटर में, हम लेटर में क्या देखते हैं, टू फ्रॉम योर, थैंकिंग यू, लव योर्स फेथफुली, योर्स लविंगली, वो सब पैटर्न सही होता है या नहीं. वैसे ही रिपोर्ट राइटिंग में दे विल सी कि डेट, प्लेस, देन द नेम ऑफ द न्यूज़पेपर, एड्रेस किसको किया गया है, प्रिंसिपल, एडिटर, किस फॉर्मेट में आप लिखे हो, आपका खुद का नाम, योर डेजिग्नेशन, रिपोर्ट दैट हेडिंग, हेडिंग को अंडरलाइन किया है या नहीं, वो सब. ओके एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली द कंटेंट, योर कंटेंट शुड बी क्लियर, प्रिसाइज एंड रेलिवेंट. एक चीज दूसरे में ना लिखो, दूसरा चीज तीसरे में ना लिखो, नहीं. ओके समझ में आया, आई होप आई एम क्लियर. प्लीज गो थ्रू दीज एग्जाम्पल सो दैट यू कैन हैव अ क्लियर कट आइडिया अबाउट वॉट एग्जैक्टली इज रिपोर्ट राइटिंग. ओके एंड रिपोर्ट राइटिंग बहुत ही सिंपल है, ऐसा कुछ डरने वाली बात नहीं है, एक्सट्रीमली सिंपल, बहुत सिंपल है, ठीक है. 10th क्लास के CBSE बच्चे कर रहे हैं आप क्या, 12th क्लास में हो आप, कर लो बाबा कर लो, हो जाएगा सब कुछ, ठीक है. ऑलराइट सो वी हैव रीच्ड द एंड ऑफ दिस वीडियो, थैंक यू सो मच.